TH जिसमें नो साउंड का प्रॉब्लम है। तो नो साउंड के प्रॉब्लम को हम किस प्रकार से फिक्स करेंगे आज इस वीडियो में दिखाएंगे। तो सबसे पहले मैं इसको पावर लाइन से कनेक्ट कर देता हूँ, एंटीना वगैरह और वीडियो का लीड जो है कनेक्ट करके रखा हूँ। तो यहाँ पर एक ये मैं सेटअप लगा कर रखा हूँ टीवी का भी। अभी देखेंगे ऑन हो जाएगा। यहाँ पर DVD लिख कर आ चुका जी। अब इसके बाद मैं ये देखेंगे साउंड में हमिंग आ रही है बराबर, कोई भी साउंड नहीं, सिर्फ ससराहट की आवाज़ आ रही है। फुल है वॉल्यूम, ऊपर वाले पर भी जी वॉल्यूम नहीं आ रहा। तो इस फॉल्ट को हम किस प्रकार से ट्रेस आउट करेंगे। तो इस फॉल्ट को ट्रेस आउट करने के लिए आपको एक शॉर्टकट और सही तरीके बताता हूँ। फर्स्ट आप क्या करें, मल्टीमीटर को, अभी तो लाइट ही जा चुकी है। मैं आपको मल्टीमीटर के माध्यम से इसका वोल्टेज चेक करके दिखा रहा था, जो कि मल्टीमीटर को 200 DC मोड पर सेट कर देंगे। जिसका ब्लैक वाला प्रॉप है इसको हम नेगेटिव बॉडी पर अटैच कर देंगे। मैंने क्या था कि लाइट जाने की वजह से इसके वीडियो जो है बीच में छोड़ना पड़ा, तो इसका हम एक अर्थ वाला पॉइंट यहाँ पर अटैच कर देंगे। इसके साउंड ऐसे के पास हम यहाँ पर चेक करेंगे कि हमारा 15 वोल्ट जो है साउंड ऐसे के पिन पर जा रहा है कि नहीं। तो यहाँ पर एक लगा हुआ है 8 पिन का, ये साउंड ऐसे देख सकते हैं। तो इसी के पर हम इसके वोल्टेज को चेक करेंगे। तो मैं आपको यहाँ पर ये वाली पिन पर मैं आपको जो लोकेशन दिखा रहा हूँ उस जगह पर आपको वोल्टेज चेक करना है। तो ये वाली पिन पर आपको, तो यहाँ पर आपको मैं बता रहा हूँ कि ये वाली पिन पर आपको 15 वोल्ट मिलना चाहिए। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं 11 वोल्ट की सप्लाई मिल रही है, मतलब हमारे यहाँ पर सप्लाई आ रहा है। तो इसीलिए हम क्या करेंगे, और हमारे टीवी में साउंड नहीं है ससराहट से, तो हम इसके ऊपर पेस्ट लगा के हम इस IC को रिमूव करेंगे। सबसे पहले इसको पावर ऑफ कर देंगे। पावर ऑफ करने के बाद हम इसको हॉट गन के माध्यम से, हॉट गन का टेम्परेचर रखेंगे। मैं हॉट गन का आपको लिखा है 1-2 आप रख सकते हैं। आप अपने हिसाब से एयर को एडजस्ट करें। मेरा 1-2 पर सेट रहता है, यहाँ पर 350 पर हीटिंग जो है सेट रहती है। तो इसलिए हम क्या करेंगे, इस IC के ऊपर पेस्ट लगाएंगे। उसके बाद हम, तो देख सकते हैं कि यहाँ पर मैंने इसको पेस्ट अप्लाई कर दिया जी। और इसके बाद हम क्या करेंगे, इसके ऊपर हीट देंगे और चेक करेंगे। तो जो भी मैं करके दिखा रहा हूँ इसको, तो इसके ऊपर पेस्ट लगाने के बाद मशीन को ऑन कर देंगे। मशीन को हमने ऑन कर दिया। उसके बाद हम इसको टेम्परेचर, यहाँ पर हम इसको गर्म करके IC को हम निकाल देंगे। तो जो भी समय लगेगा आपके सामने, एक जगह पर आपको इसको स्टॉक करके नहीं रखना। यहाँ पर हमको बताना चाहेंगे इसको अच्छे तरीके से आपको हीट करना, जो कि मैं इसको हीट कर चुका हूँ। अब एक ही यहाँ से देखिए सब कुछ करना इम्पॉसिबल सा हो जाता, तो इसके लिए हम हॉट गन को बंद कर देंगे। और हम IC को अभी उठा तो नहीं पाया, मैं चले दिखा। तो यहाँ पर मैंने अपने दोस्त को वीडियो पकड़ाया है, मोबाइल पकड़ा है। इसके बाद हम इसमें हॉट गन के माध्यम से, हमारा ठंडा हो चुका था, इसको हम हीट मारेंगे और इसके बाद हम IC को सेफली उठा लेंगे। तो जो भी मैं लाइव करके दिखाता हूँ, लेकिन क्या हो जाता है जब कोई नहीं होता तो मेरे को अकेले ही सब कुछ करना पड़ता है। तो जो IC है सेफ तरीके से मैंने उठा दी है जी। अब मैं क्या करूँगा, यहाँ पर दूसरा IC कोई निकाल के फिक्स करूँगा। दूसरे कार्ड से सेफली IC को हमने निकाल दिया। इसका प्रिंट वगैरह कुछ भी डैमेज नहीं हुआ। ये देख सकते हैं IC पड़ा साउंड ऐसे, इसका नंबर होता है 4558। तो यहाँ पर बड़ा IC भी उपयोग कर सकते हैं, छोटा IC भी उपयोग कर सकते हैं। IC का वर्किंग प्रिंसिपल सबका एक ही रहता है, बस SMT कंपोनेंट हो जाते हैं। तो देख सकते हैं जी कि मैंने इसका जो एक मेरे पास ओल्ड कार्ड था, तो उसका मैंने साउंड ऐसे रिमूव किया है। और जिस दिशा से मैंने रिमूव किया उसी दिशा पर आपको सेम नहीं लगाना, नहीं तो आपका जो साउंड ऐसे वर्किंग नहीं करेगा और ख़राब भी हो जाएगा। तो यहाँ पर इसको मैं थोड़ा बहुत पेस्टिंग कर लेता हूँ। और यहाँ पर इसके जो प्रिंट वगैरह मिलाकर इसके सामने हम रख देंगे और हम यहाँ पर इसको फिक्स करेंगे। तो चलिए मैं इसको फिक्स करके आपको दिखा ही रहा हूँ। तो इसमें दिखना भी चाहिए। तो यहाँ पर देखिए कि मैंने इसको IC को यहाँ पर बिठा दिया। IC थोड़ा और आगे आ जाओ। तो यहाँ पर IC को मैंने बिठा दिया। इसके बाद मैं इसको पेस्ट लगा देता हूँ। इसके बाद मैं इसको हीट मारूंगा, IC अपनी जगह पकड़ लेगा। तो देख सकते हैं कि इसको चारों साइड से आपको हीट मारना है, पेस्ट लगा देना है। तो ये देखिए मैंने पेस्ट को लगा दिया है और हीट मार के हम IC को फिक्स कर देंगे। तो और जो लोग मेरे चैनल पर नए हैं, चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर रखें इस प्रकार वीडियो देखने के लिए। यदि इस वीडियो को फेसबुक पर देख रहा था, फेसबुक पेज को भी मेरे फॉलो करके रखें। तो यहाँ पर आपको हीट करना होगा सिंपली। आपको एक जगह पर SMT को स्टक करके नहीं रखना, नहीं तो आपका जो काम है फेल हो जाएगा और कोई कंपोनेंट उड़ जाएगा। तो यहाँ पर हमने हीट कर दिया। हीट करने के बाद इसको थोड़ा देर ठंडा होने देंगे। गर्म IC पर आपको ऑन नहीं करना, तो आपको जो IC है तुरंत ही ख़राब हो सकता है। तो इसलिए हम यहाँ पर थोड़ा सा हीट ठंडा होने देंगे। उसके बाद हम चेक
तो यहाँ पर आईसी फिक्स करने के बाद थोड़ा साफ़ सफाई को ध्यान करें। मैंने ब्रश के माध्यम से उसको साफ़ कर दिया है। अब हम इसको ऑन करके एक बार देखें जो हमारा साउंड का मसला था हमारा ठीक होता है कि नहीं। तो इसके लिए हम पावर लाइन से कनेक्ट करेंगे। तो हम इसको पावर लाइन से कनेक्ट कर चुका हूँ जी। और उसके बाद मैं अपने टीवी को भी ऑन कर देता हूँ। तो टीवी को ऑन कर दिया, इंडिकेटर आ चुका है। इसका ऑडियो वाली जो लीड है ये हमने निकाल कर अभी रखा, तो इसको हम लगा के देखेंगे इससे आवाज़ बनता है कि नहीं। तो सिग्नल तो बराबर बन रहा था। तो आप देख सकते हैं कि आवाज़ का जो हमारा फॉल्ट है वो क्लियर हो चुका था। आवाज़ को हम थोड़ा सा डाउन करेंगे, काफ़ी ज़्यादा आवाज़ है। तो आवाज़ को मैंने डाउन कर लिया है। दोनों वाले पॉइंट पर देखें, ये सिग्नल ये वाले पर भी आवाज़ है और नीचे वाले पर भी आवाज़ है। तो मतलब कि हमारा साउंड आईसी ही फॉल्ट थी। तो साउंड आईसी को मैंने जैसे ही चेंज किया तो वैसे हमारा फॉल्ट जो है क्लियर हो चुका है। तो देखें, हालांकि साउंड का मसला मैंने इस प्रकार से ठीक किया, दोनों वाले पॉइंट पर हमारे सिग्नल आ रहे हैं, आउटपुट हो रहे हैं। तो उम्मीद करें ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। यदि आपको वीडियो पसंद आता तो मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर रख लें। सिर्फ एक आईसी बदलने से हमारा फॉल्ट क्लियर हो चुका है। थैंक्स फॉर वॉचिंग वीडियो।